हेलो बच्चों, कैसे हो? आपका स्वागत है तिरपान स्टडी सेंटर में। आज जो हम करने जा रहे हैं क्लास 12 CBSE बोर्ड के जो है पॉलिटिकल साइंस का चैप्टर, ठीक है, जो कि NCERT पे आधारित है, कॉन्टेम्प्रेरी साउथ एशिया। ये चैप्टर हमारा है जो काफ़ी महत्वपूर्ण है, यानी समकालीन दक्षिण एशिया। इसमें हम दक्षिण एशिया के विषय में विस्तार पूर्वक चर्चा करेंगे और हर एक पहलू पर प्रकाश डालने की कोशिश करेंगे। इस जो है वीडियो में हम क्वेश्चन आंसर के अंतर्गत जो है करेंगे, समझेंगे क्वेश्चनों को और उसके आंसर को एनालाइजिंग करेंगे, तो काफ़ी महत्वपूर्ण रहने वाला है। ठीक है, क्वेश्चन क्या होगा वो काफ़ी महत्व रखेगा। ठीक है, लेकिन आपको पता है कि क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले एक बात जो मैं हमेशा कहता हूँ, जिसको आपको सोचना भी चाहिए, विचार भी करना चाहिए और इवन अमल भी करना चाहिए, वो ये है कि जब भी वीडियो देखिए पूरा देखिए, क्योंकि अधूरा जानकारी सदैव खतरनाक होता है। साथ में एक इम्पोर्टेंट बात ये भी रहता है, अगर आप पहली बार वीडियो देख रहे हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलना, क्योंकि दोस्तों लाइक कीजिएगा तो बनाने वाले का मनोबल बढ़ता है, सब्सक्राइब कीजिएगा तो इससे ये होता है कि जब भी मैं कोई वीडियो डालूंगा उसका नोटिफिकेशन आपको समय रहते मिल जाएगा। और देखिए, शेयर का मतलब ये होता है कि आपके थ्रू ना जाने किन बच्चों को हेल्प मिल जाए, ये आप भी नहीं जानोगे, इसलिए जो है आप शेयर ज़रूर करो। ठीक है, व्हाट्सएप स्टेटस पे भी लगाओ। तो आरएनएसएस सेंटर जो है कई मानने में बहुत से बच्चों के लिए हेल्पफुल है, चाहे वो 8th क्लास हो, 9th, 10th, 11th, 12th हो, चाहे वो NIOS बोर्ड के बच्चे हो, ठीक है, चाहे BA, MA के बच्चे हो, सभी क्लासों के लिए कुछ ना कुछ जो है तिरपान से सेंटर में उपलब्ध है। तो इसलिए आपके लिए ज़रूरी है कि आप सब्सक्राइब करके इसको चैनल को जो है सेव कर लो, नहीं तो बाद में अगर रिसर्च करोगे तो शायद आपको ये चैनल प्राप्त ना हो। तो इसलिए सोचना नहीं, विचार नहीं करना है, सब्सक्राइब करके जो है अपने पास सेव करना है। दोस्तों ये तो बात आपके लिए, लेकिन आप देखते हैं हमारा आज टॉपिक क्या है। Our next fourth questions arrive here. There's a most important question here. Assess the positive and negative. Assess there is India as a relation with the Bangladesh. You know that there is a most important question here. The positive and negative relation with the Bangladesh here. First of all here. Issue of the tension for the negative assessment for the India and Bangladesh. You know that there is the most important negative accepted here. According to negative tension, the first year sharing of river waters of Ganga and Brahmaputra is a negative. Sharing of river waters and Ganga and Brahmaputra. Second year, Indian government is not happy with the Bangladesh refuses to act on the unlawful immigration to the India. It's the most important point here. Many Bangladeshi migrate for the India unlawful. There is a very sadness here stories. India's government is not happy in this reaction. And Bangladesh is supposed to be anti-Indian Islamic fundamentalists is a group here. You know that there is the most important. Bangladesh is supposed to be anti-Indian Islamic fundamentalist groups here. And the next point here, Bangladesh refused to be allow Indian troops to be moved through its territory to be northeast region. Bangladesh refused to be allow Indian troops to be moved through its territories to northeast regions here. And the next negative point here, Bangladesh refused to be export natural gas to India and allow to the Myanmar to do so through the territory. You know that is important. Bangladesh refused to export natural gas to the India and allow Myanmar to do so through this territory. You know that is important point here. And let's see positive point here. The next point here, the issue of cooperation for the Bangladesh and India, there is a positive acceptance here. The positive here, from the last decade, economical relation has been to the strengthness. This is the most important here. A declared to the economical relation has been to the strengthness here. And second here, India as a luck east policy does involve to the Bangladesh that link the Southeast Asia by Manima. This is important. India has a luck east policy does involve to the Bangladesh that links Southeast Asia by Manima. And the next year, cooperation is a
noticeable on the ground of the disaster management and environmental issue. There is a cooperation is a noticeable on the grounds and disaster management and environmental issues here. And the next year, area of cooperation is a began broadened by the identifying there is an area of common threat and by responding sensitively to each other as a needs. It's important 4 point for the positive acceptance here, India and Bangladesh. यदि अगला हम चौथा क्वेश्चन की बात करें तो काफ़ी महत्वपूर्ण है. कहते हैं बांग्लादेश के साथ भारत के संबंधों के सकारात्मक और नकारात्मक पहलुओं को पर जो है हमें आकलन करना है कि बांग्लादेश के साथ भारत के संबंधों के सकारात्मक नकारात्मक पहलुओं का आकलन करना है. तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण यहाँ पर क्वेश्चन बन जाता है कि बांग्लादेश और भारत के साथ किस प्रकार के संबंध थे. तो इसको पॉजिटिव और नेगेटिव पहलुओं के अंतर्गत हम समझ सकते हैं. देखा जाए तो भारत और बांग्लादेश के बीच तनाव जो थे नकारात्मक पहलू के देखें तो क्या आता है. तो नकारात्मक पहलू जानना भी बहुत ज़रूरी है. सबसे पहली बात तो हम जो है बांग्लादेश और भारत के बीच नकारात्मक पहलू के अंतर्गत आता है गंगा और ब्रह्मपुत्र नदी के जल का बंटवारा. हमेशा ही बांग्लादेश और भारत के बीच इसकी नकारात्मक जो है तनाव बनी रहती है कि गंगा और ब्रह्मपुत्र नदी के जल का बंटवारा किस प्रकार किया जाए. ये सबसे बड़ी जो है दोनों देशों के लिए विकट समस्याएं हैं, नकारात्मक पहलू है. भारत सरकार बांग्लादेश द्वारा भारत में अवैध अप्रवासन पर कार्रवाई करने से इनकार करने से भी खुश नहीं है, क्योंकि ये भी बहुत काफ़ी महत्वपूर्ण बात है कि भारत में बांग्लादेश से कई लोग जो होते हैं अवैध तरीके से जो है भारत में प्रवेश कर जाती हैं और यहाँ पर जो है अपने घर बना लेते हैं. तो इसके कारण जो है भारत सरकार बांग्लादेश से खुश नहीं है. आपने शायद पढ़ा भी होगा लॉस्ट स्प्रिंग इंग्लिश के चैप्टर, जिसमें बांग्लादेश से बहुत से शरणार्थी जो थे बहुत से माइग्रेट करके सीमापुरी में आ गए थे. ठीक है, तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण है. सीमापुरी में आपने देखा होगा, आपने पढ़ा होगा इंग्लिश के चैप्टर में कि बांग्लादेश से माइग्रेट करके आए थे जो इलीगल तरीके से आए थे, लेकिन जब यहाँ पर काफ़ी समय लोग रहने लग गए तो भारत सरकार ने क्या किया, इनका जो है आधार कार्ड पहचान पत्र बना दिया और ये भारत के नागरिक हो गए. तो ये इलीगल तरीके से ऐसा होता है. ठीक है, देखा जाए तो ये तरीका सही नहीं होता है और सरकार को इस पर जो है काफ़ी सख्ती अपनानी चाहिए. लेकिन सिर्फ यहाँ पर सरकार दुखी होते हैं कि अब बहुत तरीके से आए. अब जनरल सी बात, अगर इसमें रूल रेगुलेशन बनी रहती तो शायद वो लोग जो है प्रवासन हो नहीं पाता उनका. उसके पश्चात है भारतीय विरोधी इस्लामी कट्टरपंथी समूहों का बांग्लादेश का समर्थन है. देखिए, जो इस्लामी कट्टरपंथी हैं जो भारत को बर्बाद करना चाहते हैं बांग्लादेश उसका समर्थन करता है. तो जनरल सी बात है भारत भी जो है बांग्लादेश को जो है इसका सबब सिखा सकता है, इसको जो है नकारात्मक पहलू के अंतर्गत देख सकता है. क्योंकि देखा जाए तो भारत के जो है कट्टर दुश्मन इस्लामी कट्टरपंथी का समर्थन बांग्लादेश को प्राप्त है. बांग्लादेश जो है इन कट्टरपंथियों का जो है सहायता करता है और इसके कारण भारत और बांग्लादेश के बीच जो है संबंध काफ़ी नकारात्मक चली जा रही है. आगे अगर पॉइंट की हम बात करें, बांग्लादेश ने भारतीय सैनिक को अपने क्षेत्र के उत्तर पूर्वी क्षेत्र में जाने की अनुमति देने से इनकार कर दिया. ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण बात था कि बांग्लादेश ने भारतीय सैनिकों को जो है अपने क्षेत्र से उत्तर पूर्वी क्षेत्र में जाने की अनुमति नहीं दिया. ये सबसे बड़ा जो है नकारात्मक पहलू साबित हुआ इंडिया और जो है बांग्लादेश का संबंध का, क्योंकि बांग्लादेश हमेशा ही कट्टरपंथियों का सहायता घर रहा है और भारत जब भी बांग्लादेश से सहायता मांगा है उसने हमेशा ही भारत को नकारा है. लेकिन अगर मैं आपको याद दिला दूं, जब पाकिस्तान बांग्लादेश पे बार बार प्रताड़ना दे रहा था, बार बार जो है उसको अपने देश में सम्मिलित करने की कोशिश कर रहा था, तो भारत ने ही बांग्लादेश की सहायता की थी. लेकिन आज कहते हैं ना, किया हुआ कार्य को बांग्लादेश जो है बिल्कुल ही भूल गया है. अगर अंतिम नकारात्मक पहलू पर अगर हम नज़र डालें तो बांग्लादेश ने भारत को प्राकृतिक गैस का निर्यात करने और म्यांमार को अपने क्षेत्र से ऐसा करने की अनुमति देने से इनकार कर दिया.
अब देखिए बांग्लादेश हर कदम पर भारत के लिए जो है रुकावटें पैदा कर रही है, तो जर्नल सी बात है ये सब नकारात्मक पहलू ही होगा, चाहे गंगा ब्रह्मपुत्र की बंटवारा के अंतर्गत हो, चाहे अवैध तरीके से है जो है भारत में प्रवेश से हो, सब नकारात्मक पहलू हैं। इवन कि देखा जाए तो बांग्लादेश जो है इस्लामी कट्टरपंथी का जो है समर्थन करता है, जबकि वो भारत के विरोधी हैं, तो ये भी बहुत बड़ी जो है प्रॉब्लम है। दूसरी बात यह है, अगर भारत और बांग्लादेश के अच्छे संबंध होते तो उनको सैनिक को भी जो है उत्तर से पूर्वी क्षेत्र में जाने की अनुमति देते, लेकिन बांग्लादेश ने साफ शब्दों में इसको मना कर दिया। इवन कि देखा जाए तो जो गैस की निर्यात करने के लिए म्यांमार को क्षेत्र में जो लाइन देनी है, लाइन बिछानी है, बांग्लादेश ने उसको ले जाने से बिल्कुल ही मना कर दिया है। तो ये भी बहुत बड़ी समस्या है कि बांग्लादेश जो है भारत का कभी भी सहयोगी नहीं रहा और सदैव ही भारत के कार्य में जो है नकारात्मक जो है कदम उठाया है। तो इसके कारण जो है बांग्लादेश के साथ जो है बहुत काफ़ी तनावपूर्ण स्थिति नकारात्मक बनी रहती है। अब चलिए, ये तो नकारात्मक बातें थे जिसपे हमने विचार किया, जाना हर एक नकारात्मक पहलू को। अब हम थोड़ा सा जो है पॉजिटिव पॉइंट को भी देख लें कि भारत के साथ जो है कैसा संबंध था और भारत के साथ कैसा संबंध बन सकती थी। हमारे समक्ष जो आया है दोनों देशों के बीच सहयोग के मुद्दे के अंतर्गत सकारात्मक पहलू, यानी बांग्लादेश और जो है यहाँ पर भारत के बीच दोनों देश के बीच जो है मुद्दे के अंतर्गत सकारात्मक पहलू कौन सा है, तो नज़र डालें। देखिए इसमें साफ जो है सकारात्मक पहलू के अंतर्गत आता है कि पिछले दशकों में आर्थिक रिश्ते जो है बांग्लादेश से काफ़ी मजबूत हुए हैं, यानी आर्थिक रिश्ते जो है बांग्लादेश से काफ़ी मजबूत हुए हैं, ये इसका जो है पॉजिटिव पॉइंट है। भारत के पूर्व की ओर देखी नीति में बांग्लादेश शामिल है जो म्यांमार के माध्यम से दक्षिण पूर्वी एशिया को जोड़ता है। इस कारण जो है सकारात्मक पहलू के अंदर देखा जा सकता है कि भारत की पूर्व की ओर देखी नीति में जो है बांग्लादेश शामिल है जो म्यांमार के माध्यम से दक्षिण पूर्वी एशिया को जोड़ता है। उसके बाद आपदा प्रबंधन और पर्यावरण मुद्दे के आधार पर संयोग उल्लेखनीय है। अगर देखा जाए तो भारत के साथ बांग्लादेश जो है आपदा प्रबंधन में और पर्यावरणीय मुद्दे के आधार पर काफ़ी महत्वपूर्ण सहयोग दे रहा है, तो ये सकारात्मक पहलू के अंतर्गत देखा जा सकता है। उसके पश्चात बात करें साझा खतरे वाले क्षेत्रों की पहचान करके और एक दूसरे की जरूरतों के प्रति संवेदनशील होकर प्रतिक्रिया देकर सहयोग के क्षेत्र व्यापक बनाया जा रहा है, ये काफ़ी महत्वपूर्ण बात आती है कि जो क्षेत्र खतरे के हैं वो दोनों देश जो है उन संवेदनशील क्षेत्रों को पहचान कर रहे हैं और दोनों देश जो है इसके सहयोगी बन रहे हैं। तो आप समझ गए होंगे कि सकारात्मक पहलू क्या क्या हो सकते हैं। सबसे पहले तो आर्थिक रिश्ते जो है बांग्लादेश से मजबूत हुए हैं, दूसरी बात है कि बांग्लादेश ने जो है म्यांमार के माध्यम से दक्षिण पूर्व में एशिया के जोड़ने में काफ़ी महत्वपूर्ण स्थान दिया है। इवन कि देखा जाए तो आपदा प्रबंधन और पर्यावरण मुद्दे में बांग्लादेश की अहम भूमिका रहा है, इन कारणों से जो है ये काफ़ी अच्छे सकारात्मक पहलू रिश्ते हैं इनमें। और देखा जाए तो हर एक क्षेत्र में खतरों की पहचान करके जो है अपने देशों के साथ जो है भारत को भी बताना बांग्लादेश की अच्छी नीतियों के यहाँ पर चालक है, तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण यहाँ पर बात था। हमने बांग्लादेश के साथ संबंधों में जो है पॉजिटिव और नेगेटिव इफेक्टों को विस्तारपूर्वक चर्चा किया। कोई भी क्वेश्चन अगर एग्जाम में आ जाए, चाहे पॉजिटिव आ जाए नेगेटिव आ जाए, 4-5 पॉइंट काफ़ी होते हैं बच्चों के लिए, और त्रिपान श्री सेंटर ने इसी बात को जो है यहाँ पर ख्याल रखा है। अगर ये वीडियो समझ में आई, अच्छा लगा, तो जितना हो सके इस वीडियो को शेयर कीजिए, और शेयर करने क्वेश्चन करना है यूट्यूब से लिंक कॉपी करना है और व्हाट्सएप स्टेटस पर लगा देना है। अगर पहली बार वीडियो देख रहे थे, पहली बार मेरे चैनल पर आए हो, तो सब्सक्राइब करके जरूर रख लीजिए कि यहाँ पर प्लस टू के अंतर्गत सारे सब्जेक्ट के जो है वीडियो मिलेंगे, चाहे वो ज्योग्राफी हो, इकोनॉमिक्स हो, सोशोलॉजी हो, हिस्ट्री हो, चाहे आपका पॉलिटिकल साइंस हो, तो सारे वीडियो आपको मिलेगा। और ये सब वीडियो का जो है आप आनंद तब उठा सकोगे जब चैनल को सब्सक्राइब करके अपने मोबाइल में सेव करोगे, तभी जाके आपको नोटिफिकेशन भी मिलेगा। तो सोचिए नहीं, विचार ना कीजिए, त्रिपान स्टडी सेंटर को सब्सक्राइब करके अपने मोबाइल में सेव कीजिए।